सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं पैरासीटामोल, फिनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरफेनिरामाइन मैलेट ड्रॉप्स। चलिए इस ड्रॉप के रेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस ड्रॉप का रेट है 78 रुपये 48 पैसा। चलिए इसके कंपोजिशन के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस ड्रॉप में आपको पैरासीटामोल 125 mg, फिनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg तथा क्लोरफेनिरामाइन मैलेट 1 mg का कंपोजिशन मिल जाएगा। चलिए इस ड्रॉप के ब्रांड नेम के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस ड्रॉप का ब्रांड नेम है सिनारेस्ट ड्रॉप्स। यह ड्रॉप आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। चलिए दोस्तों इस ड्रॉप के यूज के बारे में देख लेते हैं। इस ड्रॉप का प्रयोग हम अपने बच्चों में सर्दी खांसी हो उसको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। शरीर में खुजली या एलर्जी हो उसको ठीक करने के लिए इस ड्रॉप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। सर्दी जुकाम के कारण बुखार आ रहा हो उसको ठीक किया जाता है। आँख या नाक से पानी गिर रहा हो उसमें इस ड्रॉप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। बच्चे के कान में सनसनाहट हो उसमें इस ड्रॉप का प्रयोग किया जाता है। बुखार, दर्द और एलर्जी से जुड़ी सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस ड्रॉप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस ड्रॉप के डोज के बारे में। इस ड्रॉप का प्रयोग हम अपने बच्चों में उसके वजन के हिसाब से करते हैं। इस ड्रॉप को हम अपने बच्चों में 10 से 15 mg प्रति kg के हिसाब से देते हैं और बच्चे को बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। चलिए इस ड्रॉप के साइड इफेक्ट के बारे में देख लें। यदि आपने अपने बच्चे को यह ड्रॉप दिए हैं तो उसमें निम्न साइड इफेक्ट दिखाई दे सकते हैं। घबराहट हो सकता है, चक्कर आ सकता है, कब्ज की समस्या हो सकती है, दस्त लग सकता है, कम दिखाई दे सकता है, उल्टी हो सकती है इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखे तो इस ड्रॉप का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस ड्रॉप का प्रयोग हम किन किन बच्चों में नहीं कर सकते हैं। यदि आपके बच्चे में हृदय रोग की कोई समस्या हो, लीवर में इन्फेक्शन हो, कम दिखाई देता हो, गुर्दे की बीमारी हो तो इस ड्रॉप का प्रयोग अपने बच्चों में ना करें। दोस्तों यदि आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।